अभी रिसेंटली एप्पल ने एक नया फ़ोन लॉन्च किया है जो कि एप्पल आईफोन 16 है, जिसका यहाँ पर शटर बटन दिया गया है। एंड एप्पल ये कहता है कि आप इससे बहुत इजीली एक्सेस कर सकते हो अपने कैमरा को और उसे यूज़ कर सकते हो। वेल सैमसंग के पास इसका बहुत बड़ा आंसर है एंड मैं दिखाता हूँ क्यों, क्योंकि एस पेन आपको साथ में मिलता है। एंड ये रहा सैमसंग का कैमरा एंड लेट मी शो यू कि हाउ कैमरा कंट्रोल एक्चुअली वर्क्स विथ ईजी एक्सेस एंड गुड फीचर्स। ये आप लेंस चेंज कर सकते हो, पोर्ट्रेट मोड से नॉर्मल मोड में जा सकते हो, वीडियो में जा सकते हो एंड मेनी मोड्स। एट द सेम टाइम आप वीडियो में कैमरा भी चेंज कर सकते हो, किसी भी लेंस में कैमरा चेंज कर सकते हो एंड एट द सेम टाइम आप इसे जूम भी कर सकते हो। See, now you tell me who got the better feature in camera control.